क्या आप ये बॉक्स बना सकते हो? तो चलो देखते हैं, क्योंकि आज है डे 4 365 डेज तक डेली वीडियोस अपलोड करने का चैलेंज। बॉक्स तो रेडी है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी फिनिशिंग बाकी है और यहाँ पर फिनिशिंग के बाद थोड़ा सा पेंट करना बाकी है। तो देखते हैं फिनिशिंग करने के बाद यहाँ पर ये पेंट लेकर पेंट करना स्टार्ट कर चुका है और अब बारी है बॉक्स पर कुछ डिजाइन बनाने की। तो ये आदमी यहाँ पर एक फेस बना रहा है, एक इमोजी बना रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो जुड़िए हमारे साथ 365 डेज डेली अपलोड चैलेंज में। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करिए इसे और वीडियोस देखने के लिए।